जोहार हज़ारीबाग। मैं फैज़ अनवर, आप देख रहे हैं जोहार हज़ारीबाग। डब्ल्यूएचओ ने कुछ ही दिन में एक अलर्ट जारी किया है कुछ कफ सिरप को लेकर, जो इंडियन कंपनी के द्वारा बनाई जाती है हरियाणा में, जिसके वजह से गाम्बिया में लगभग 66 बच्चों की मृत्यु हो गई है। इसीलिए डब्ल्यूएचओ ने जारी किया है ये गाइडलाइंस और ये रोक लगाने के लिए कहा है। तो अगर आपके घर में रखी है खांसी की ये 4 सिरप तो फ़ौरन उसे हटा दें। डब्ल्यूएचओ ने जारी किया अलर्ट। 66 बच्चों की मौत से जुड़ा है मामला। क्या है पूरा मामला, आपको मैं बताता हूँ। मेडन फार्मास्यूटिकल्स बनाती है इस सिरप को। इसमें डायथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की अस्वीकार्य मात्रा मिली है। डब्ल्यूएचओ की सलाह कोई भी देश इसमें इस्तेमाल ना करे, और डब्ल्यूएचओ ने कहा है कि मेडन फार्मास्यूटिकल्स बनाती है इन सिरप को। डायथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की अस्वीकार्य मात्रा मिली। आपको बता दूं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत की मेडन फार्मास्यूटिकल्स द्वारा बनाई गई 4 कफ एंड कोल्ड सिरप को लेकर अलर्ट जारी किया है। डब्ल्यूएचओ ने कफ सिरप को अफ्रीकी देश गाम्बिया में 66 बच्चों की मौतों से जोड़ा है। एक मेडिकल प्रोडक्ट अलर्ट में डब्ल्यूएचओ ने कहा है कि इन चारों सिरप के सैंपल्स का लेबोरेटरी विश्लेषण यह पुष्टि करता है कि सभी कफ सिरप में डायथिलीन ग्लाइकॉल और एथिलीन ग्लाइकॉल की अस्वीकार्य मात्रा है। डब्ल्यूएचओ का मानना है कि ये दवाएं संभावित रूप से गुर्दे की गंभीर चोटों और 66 बच्चों की मौतों से जुड़ी हुई है। गाम्बिया की सरकार ने पिछले सप्ताह एक्यूट किडनी इंजरी में अचानक बढ़ोतरी होने की सूचना दी थी। कहा गया था कि अन्य लक्षणों के रूप में पेट दर्द, उल्टी, दस्त, पेशाब करने में असमर्थता, सिर दर्द, बदली हुई मानसिक स्थिति और एक्यूट किडनी इंजरी जैसे परेशानियां आ सकती हैं, जिसमें मौत हो सकती है। डब्ल्यूएचओ ने जो जारी किया था वो मैं पढ़ता हूँ। डब्ल्यूएचओ हैज़ टुडे इशूड अ मेडिकल प्रोडक्ट अलर्ट फॉर 4 कंटामिनेटेड मेडिसिन्स आइडेंटिफाइड इन गाम्बिया that have been potentially linked with acute kidney injuries and 66 deaths among children. The loss of these young lives is beyond heartbreaking for the families. डॉक्टर टेड्रोस, जो डब्ल्यूएचओ के अभी प्रेसिडेंट है, डब्ल्यूएचओ के महानिदेशक टेड्रोस ने बुधवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इन दूषित उत्पादों का अब तक केवल गाम्बिया में पता चला है। उन्हें अन्य देशों में भी वितरित किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि डब्ल्यूएचओ सभी देशों को इन उत्पादों के बारे में जानकारी जुटाने और उन्हें इस्तेमाल नहीं करने की सलाह देता है। गाम्बिया के स्वास्थ्य मंत्रालय ने 9 सितंबर को सिरप पैरासीटामोल को लेकर एडवाइस जारी की थी। 5 महीने में एक्यूट रेनल फेलिवर की वजह से 4 साल की उम्र तक के 28 बच्चों के बाद सलाह जारी की थी। मामले की जांच 19 जुलाई को शुरू की गई थी। बच्चों की मौत कब हुई इसके बारे में कोई डिटेल नहीं दी गई है। डब्ल्यूएचओ ने कहा कि भारत से प्राप्त जानकारी से संकेत मिलता है कि मैन्युफैक्चरर ने गाम्बिया को दूषित दवाओं की आपूर्ति की थी। इस बीच सरकार ने भी फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाई गई 4 कफ सिरप की जांच शुरू कर दी है। मीडिया रिपोर्टों के अनुसार स्वास्थ्य मंत्रालय के सूत्रों ने कहा कि डब्ल्यूएचओ ने 29 सितंबर को ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया को कफ सिरप के बारे में आगाह किया था। तो जो 4 कफ सिरप हैं वो मैं आपको बताता हूँ कौन कौन है। मैन्युफैक्चर्ड बाय हरियाणा बेस्ड मेडन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड, द 4 कफ सिरप एंड कोल्ड सिरप दैट आर बैंड बाय डब्ल्यूएचओ। जो 4 कफ सिरप है डब्ल्यूएचओ ने बैन किया है, उनके नाम है प्रोमेथाजाइन ओरल सॉल्यूशन, कॉफेक्स मैलिन बेबी कफ सिरप, मेक ऑफ बेबी कफ सिरप एंड मैग्रिप एन कोल्ड सिरप। तो ये सारी चीज़ें जो है, ये 4 कफ सिरप हैं। अगर आपके घर में हैं तो इनको जल्दी से हटा दीजिए, क्योंकि डब्ल्यूएचओ का कहना है कि इन्हीं 4 कफ सिरप की वजह से गाम्बिया में लगभग 66 बच्चों की मृत्यु हो गई है और स्वास्थ्य पे काफ़ी ज़्यादा असर पड़ सकता है अगर ये कफ सिरप आपके घर में है।
तो WHO ने जारी किया जो अलर्ट, उसको आप ध्यान से देखें और इन कफ सिरप को आप अपने घर से हटा दें।